बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम नाज़रीन बनाने जा रहे हैं चिकन रेशमी कबाब, चिकन रेशमी सीख कबाब विद शेफ़ वहाब के साथ। तो आइए हम देखते हैं सर क्या बनाने जा रहे हैं आज। चिकन रेशमी कबाब, चिकन सीख रेशमी कबाब बनाने जा रहे हैं। तो उसकी तैयारी मुकम्मल है, उसकी तैयारी मुकम्मल है जी, बस मुकम्मल है। कोयला तैयार हो रहा है। बस कोयले आ रहे हैं अभी। ये देखें, ये चिकन रेशमी कबाब तैयार होने लगे। चिकन रेशमी कबाब तैयार हो रहे हैं, सीखों पे लग रहे हैं। बड़ी मज़ेदार और खुशबूदार इसका जो मटेरियल है। सर ये कितना टाइम लगेगा तैयार होने में? 10 मिनट। चिकन रेशमी कबाब की तैयारी हो रही है। ये कोयले देखें, गरम गरम देखते कोयले। और ये काफ़ी सारे रेशमी कबाब इन्होंने तैयार कर लिए। और कमाल का कर दिया है ऑयलिंग। अपने नाज़रीन से गुजारिश करेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स किया करें हमारी रेसिपी से, ताकि आने वाली जो वीडियोज़ हो उनको अच्छी तरह और शेयर किया करें हमारी वीडियो।
तैयारी मुकम्मल करते हुए और जैसे जैसे रेड होते जा रहे हैं इनके निखार आता जा रहा है और इसकी खुशबू फैलती जा रही है। मज़ेदार चिकन सीख रेशमी कबाब विद मिस्टर शेफ वहाँ। कितने कह रहे हैं? क्या वो कह रहे रहने तो अभी तैयार करेंगे आपके पास नहीं करना है क्या आ जाएगा। आपको पैक करते हुए लाइन पे चले गए और लाइन पे चले गई थोड़ा सा ऊपर ये और हमें इजाज़त देना। इसके साथ ही हमारे कबाब तैयार हो गए हैं और हम खाने जा रहे हैं।